राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू यांच्या हस्ते आज दोन हजार चोवीसचे राष्ट्रीय क्रीडा पुरस्कार प्रदान करण्यात आले राष्ट्रपती भवनात आयोजित पुरस्कार वितरण सोहळ्यात जागतिक बुद्धिबळ अजिंक्यपद जिंकणारा बुद्धिबळपटू डी गुकेश राष्ट्रीय हॉकी संघाचा कर्णधार हॉकीपटू हरमनप्रीत सिंह पैरिस पैराल मध्य सुवर्ण पदक विजेता पैरा एथलीट्स प्रवीण कुमार ऑलम्पिक मध्य दोन पदक नेमबाज मनु जिंकारी आज राष्ट्रपति ध्यानचंद खेलरत्न पुरस्कार देखने गौरव शतरंज खेल में उनकी उत्कृष्ट उपलब्धियों को मान्यता प्रदान करते हुए वर्ष 2024 के लिए मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार प्रदान किया जाता है श्री गुकेश डी श्री हरमनप्रीत सिंह को हॉकी के खेल में उनकी उत्कृष्ट उपलब्धियों को मान्यता प्रदान करते हुए वर्ष 2024 के लिए मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार प्रदान किया जाता है श्री सिंह। श्री प्रवीण कुमार को पैरा एथलेटिक्स खेल में उनकी उत्कृष्ट उपलब्धियों को मान्यता प्रदान करते हुए वर्ष 2024 के लिए मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार प्रदान किया जाता है श्री प्रवीण कुमार सुश्री मनु भाकर को निशानेबाजी में खेल में उनकी उत्कृष्ट उपलब्धियों को मान्यता प्रदान करते हुए वर्ष 2024 के लिए मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार प्रदान किया जाता है सुश्री मनु भाकर चौतीस जन अर्जुन पुरस्कार ओलम्पिक कांस्य पदक विजेता महाराष्ट्र पैरा एथलेटिक सचिन खिलारी है। सुरेश कुशाले को निशानेबाजी के खेल में उनकी उत्कृष्ट उपलब्धियों को मान्यता प्रदान करते हुए वर्ष 2024 के लिए अर्जुन पुरस्कार प्रदान किया जाता है श्री कुसाले श्री सचिन सरजेराव खिलाड़ी को पैरा एथलेटिक्स खेल में उनकी उत्कृष्ट उपलब्धियों की मान्यता प्रदान करते हुए वर्ष 2024 के लिए अर्जुन पुरस्कार प्रदान किया जाता है श्री सचिन सरजेराव खिलाड़ी दोन जणांना अर्जुन जीवन गौरव पुरस्कारानं सन्मानित करण्यात आलं यात पॅरा जलतरणपटू असलेल्या महाराष्ट्राच्या मुरलीकांत पेटकर यांचाही गौरव करण्यात आला जीवन पर्यंत अर्जुन पुरस्कार प्रदान किया जाता है श्री मुरलीकांत राजाराम पेटकर वर्ष 2024 के लिए श्रीमती दीपाली देश को द्रोणाचार्य पुरस्कार प्रदान किया जाता है श्रीमती दीपाली देश महाराष्ट्राच्या नेमबाज प्रशिक्षक दीपाली देशपांडे यांच्यासह तीन प्रशिक्षकांना द्रोणाचार्य तर दोन प्रशिक्षकांना जीवनगौरव पुरस्कार तसंच राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार आणि मौलाना अबुल कलाम आझाद चषक पुरस्कारांचं वितरण देखील करण्यात आलं